अरे छोड़ो, मुझे ऑफिस भी जाना है, लेट हो रहा हूँ। हाँ हाँ छोड़ रही हूँ। वो क्या है ना, आज मुझे आप पे बहुत प्यार आ रहा है। आप हमेशा ऑफिस से लेट घर आते हैं, मुझे टाइम ही नहीं देते हैं। पति बोलता है अच्छा ठीक है, आज मैं जल्दी आऊंगा घर। पत्नी बोलती है अच्छा ठीक है, फिर जाओ। फिर पति भाई बोल के चला जाता है। पत्नी बोलती है आज तो मेरे पति का सच्चाई पता चल ही जाएगा। आखिर ऑफिस के बहाने मेरे पति किससे मिलने जाता है, इसलिए मैंने शर्ट में कलर लगाया। फिर पति ऑफिस से घर आ जाता है। फिर लड़की को सब कुछ पता चल जाता है। फिर जो हुआ उसे देखने से पहले मुझे देखकर स्क्रॉल मत करना, मैं तुझे एग्जाम में पास कर दूंगी। तू बस इस वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करके कमेंट में जय मां सरस्वती लिख। फिर लड़की अपने पति को तलाक दे देता है।